ताजा घडामोडींसाठी स्वानान न्यूजला सबस्क्राइब करा आणि बेल आयकॉनवर क्लिक करा. कल्याण बदलापूर रोडवर काल रात्री 12 सुमारास रिलायन्स पेट्रोल पंपजवळ एका भरधाव रिक्षाचालकाने एका दुचाकीला धडक मारून पळून गेला. अल्ताफ शेख हा त्याचा मित्राबरोबर त्याच्या दुचाकीवरून घरी जात होता. तेव्हा रिक्षाचालक उबेद उमर शेख हा दारू पिऊन रिक्षा चालवत होता. त्याने अल्ताफ शेख यांच्या दुचाकीला धडक मारून पळ काढत असताना स्थानिक नागरिकांचा पाठला त्याला पकडलं लल्ताफ शेख व त्याच्या मित्राला गंभीर इजा झाली असून त्यांना सेंट्रल हॉस्पिटल मध्ये दाखल करण्यात कर भाई मेरा नाम अल्ताफ शेख है और ये एक्सीडेंट हुआ है अमरनाथ पेट्रोल पंप भारत गैस उधर ही हम लोग टर्निंग ले रहे थे पेट्रोल भराने के लिए उतने में एक ऑटो वाला आया वो बहुत जिग जैग में चला रहा था तो उसने आके हमको ठोक दिया मेरा भाई उड़ के बहुत दूर तक गिरा भाई मे को इधर पीट पे पैर पे पूरा जख्म लगा है मुझे को, अंदर तक और फिर उसको टेम्पो वाले पकड़ के लेके आए और अभी जाके पता चला कि वो पीएला था डिंक एंड ड्राइव कर रहा था तो अभी वो बैठा है अभी उस पूछताछ हो रहा है नहीं उसकी गाड़ी का नंबर तो नहीं पता मैं पूरा बेहोश हो गया था मेरे को कुछ दिख नहीं रहा था हाँ ठोक के भाग गए थे डायरेक्ट रुके भी नहीं इसको कल्याण से पकड़ के लेके आए डायरेक्ट उधर से टेम्पो वाले पब्लिक पकड़ के लेके है भाई मेरा नाम समीर है समीर सिराग शेख और मैं घर से निकल रहा था मतलब मेरे चाचाओं को लेने के लिए तो हम लोग पेट्रोल पम्प अमरनाथ पेट्रोल पम्प के इधर पेट्रोल भर जा रहे थे तो वहाँ पर हम लोग मतलब निकल रहे थे तो पेट्रोल भरानी जैसे टर्निंग में हम लोग टर्निंग ले रहे थे तो वो टाइम पे एक ऑटो वाला मतलब उस मतलब ऐसा चला रहा था गाड़ी मेरे को भी इतना पता भी नहीं कि ऐसा टेढ़ा मेढ़ा गाड़ी चला चला रहा था फिर बाद में जैसे हम लोग ने सिर्फ टर्निंग के लिए इधर वेट किया वेट करने के टाइम जैसे हम लोग के पीछे से डायरेक्ट आया ठोका हम लोग को हम लोग के तो और दो गाड़ी थी दोनों गाड़ी को ठोका और एक छोटी सी बच्ची भी थी उसमें ठोक के डायरेक्ट सीधा कल्याण के रोड सीधे सीधा रोड से निकल गया वो फिर उसके पीछे जो टेम्पो थी जो थी उन लोग ने उसको पकड़ के ले गया अभी जस्ट वो इधर ही है बात कर रहे अभी हम लोग और मेरे को सब मेरे को तो ज़्यादा नहीं लगा लेकिन एक हमें मेरा दोस्त जो मैं मेरे साथ था उसको या प्रकरणी पोलीस काय कारवाई करतात याकडे आता सर्वांच लक्ष लागलंय निखिल चव्हाण स्वानंद मीडिया उल्हासनगर ताज्या घडामोडींसाठी स्वानंद न्यूज ला सबस्क्राईब करा आणि बेल आयकॉन वर क्लिक करा